ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਕੁਛ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਐਸੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰਨਾ ਔਰ ਉਹ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿਆਖਿਆਨ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਛੋਟਾ ਹੁੰਦਾ। ਭੈਣ ਜੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣੇ ਦੱਸਿਆ, ਐਕਸ ਮੇਅਰ ਰਹੇ ਨੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦਾ, ਇਹ ਬੜਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਤਖੱਲੁਸ ਹੈ। ਮੈਂ ਪੁਨੀਤਪਾਲ ਵੀਰ ਜੀ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਪੋਸਟ 'ਤੇ ਰਹਿਣਾ ਔਰ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਲ ਗੁਰਮਤ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੋਣਾ, ਜਿਹੜੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣੇ ਦੇਖੋਗੇ। ਔਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂਗਾ। ਭੈਣ ਜੀ ਇੱਕ ਲੰਬਾ ਗੁਰਮਤ ਕੈਂਪ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰ ਰਹੇ ਸੀ, 5-6 ਦਿਨ ਦਾ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਕੈਂਪ ਸੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਭੈਣ ਜੀ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਟਰੈਵਲ ਕੀਤਾ। 5:30-6 ਵਜੇ ਦੇ ਆਸ ਪਾਸ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈਣ ਗਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਭੈਣ ਜੀ 6:30 ਵਜੇ ਦੇ ਆਸ ਪਾਸ ਟ੍ਰੇਨ ਆਈ ਹੈ। ਟ੍ਰੇਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਭੈਣ ਜੀ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਭੈਣ ਜੀ ਰਿਫਰੈਸ਼ ਹੋਣਾ ਹੈ ਜਾਂ ਚਾਹ ਵਗੈਰਾ ਲੈ ਲਈਏ। ਭੈਣ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਿੱਧਾ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਵਿਚਾਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਸੱਦਾ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਵਿਅਕਤੀ ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਸਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਥੱਕਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨਹੀਂ ਥੱਕੇ ਸੀ ਨਾ ਉਦਾਸੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਵੇਂ ਭੈਣ ਜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹ ਜਜ਼ਬਾ ਸੀ। ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਗਰ ਅੱਜ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਸਿੱਖ ਅਖਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਸ ਲੈਵਲ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਪ੍ਰਚਾਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਜਜ਼ਬਾ ਆਪਣੇ 'ਚ ਵੀ ਲਿਆਉਣਾ ਪਏਗਾ। ਕਿਸੇ ਦੂਸਰੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਵਾਲੀ। ਚਲੋ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨੂੰ ਸੰਕੋਚਦਾ ਹੋਇਆ ਭੈਣ ਜੀ ਨੂੰ ਸੱਦਾ ਦਿੰਦਾ। ਚਲੋ ਭੈਣ ਜੀ ਦਾ ਪਹਿਲੇ ਵਿਚਾਰ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਜੋ ਦੋ ਮੂਰਤੀ ਕਰੀਏ, ਬਟ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਐਂਡ ਗਲੋਬਲ ਇੰਪਾਵਰਮੈਂਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟੋਪਿਕ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਭੈਣ ਜੀ ਹਰਜਿੰਦਰ ਕੌਰ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਐਕਚੁਅਲੀ ਨਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਉੱਧਰ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕੌਨਸ਼ੀਅਸ ਰਹਾਂਗੀ ਮੈਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਬੈਕ ਹੋਏਗੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੈਮਰਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸੈੱਟ ਕਰ ਲਓ ਭਾਈ। ਜੁਗ ਜੁਗ ਅਟਲ ਸਾਹਿਬ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਪਾਵਨ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਸਾਜੀ ਨਵਾਜੀ ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਆਓ ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਪਾਈਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸੈਸ਼ਨ ਕਲਾਸ ਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਕਲਾਸ ਦੇ ਮੋਡ 'ਚ ਹੀ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਵਿਚ ਇਜ਼ ਆਲਵੇਜ਼ ਬੈਟਰ। ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹੁਣੇ ਮੇਰਿਆ ਨਾਲ
तारफ करांदिया तुहाडा दस रहे सन कि मैं 6-7 दिनां दे गुरमत समागम सी। इस विच कोई शक नहीं कि गुरु साहब की बख्शिश नाल मन दा चाओ है कि अलग अलग स्टेट्स विच पिंडां विच थल्ले जाके बच्चियां दे नाल अपने भैणां भरावां दे नाल वर्कशॉप्स करिए, गुरमत की सांझ पाइए, उन्हां कोलों कुछ सीखिए, उन्हां नाल कोई विचार वटांदरा करिए। क्योंकि जदों बाबे नानक की बात करते हाँ तो एक गल खुल के समझ आती है, सवाल भी उठता है तुहाडे सारिआं दे लई मेरे लिए भी कि गुरु नानक साहब किस यूनिवर्सिटी च पढ़े सन। मूलों ही एक गल आपां रिजैक्ट कर दिंदे हाँ कि गुरु नानक साहब ने जीवन च कोई करामातां कीतीआं, क्योंकि सिख घर विच करामात कहर दा नां है। तो मेरा स्ट्रोंग कन्विक्शन है कि किसी भी गुरु साहब ने जीवन विच कोई करामात नहीं कीती। फिर की सी जो सिर चढ़ के बोलिया, फिर की सी जो इलाही सच बन गया, फिर की सी कि अज जिस स्टेटस ते असी हाँ आपां उहदी गल करांगे, उहनूं असी हंडा रहे हाँ, उहनूं असी अपने जीवन च धारण कीता है, उहनूं असी समझिया, उस खजाने की मालकी पूरी तरह लई है नहीं लई, इह आपां गल करांगे। पहला समझ के विषय नूं समझ के तां ही असी गल करांगे। पर मैं पहला दस दिया, इस बार मेरे 7 दिन के प्रोग्राम गुरमत प्रोग्राम नहीं सन, पर गुरु नानक का तो हर प्रोग्राम गुरमत प्रोग्राम से। गुरु नानक साहब तो जिथे भी गए जो भी किया वह गुरमत बन गया। तो समझ ये आई कि केवल गुरबाणी पढ़ना, केवल गुरबाणी सुनना, केवल बात करना गुरमत नहीं है। आम जीवन विच, समाज विच कुछ भी करदिया होया गुरमत दे धारनी होके गुरु साहब दीआं कदरां नूं हर थां ते लागू करना, इंप्लीमेंट करना ही गुरमत है। ते मैं पिछले 7 दिनां दे विच, अज है 20 तरीक, अज दुनिया ते एक वड्डा दिन है। एक्चुअली असीं सिखां लोगां दी दिक्कत है कि असीं एक सुपीरियोरिटी अपने अंदर पाई है कि साडे कोल बहुत कुछ है, तो दुनिया च की हो रहा असीं ये जानण दी भी कोशिश नहीं कर रहे हैं। अज दुनिया के कैलेंडर ते वर्ल्ड चिल्ड्रनस डे है, 20 तरीक हर साल वर्ल्ड चिल्ड्रनस डे मनाया जाता है। तो असी 14 तरीक नूं चिल्ड्रनस डे बिल्कुल नहीं मनाते हैं। वह मैनू कदें भी प्रवान नहीं होया कि देश का एक पहला प्रधानमंत्री होवे, फ्यूडल डायनेस्टी होवे, ते उहदे नां ते जवाहर लाल नहरू के नाँ ते सारी दुनिया चिल्ड्रनस डे मनाती होवे। किसी बच जे तुसीं साहिबजादियां दे नाँ ते मनाओ तो सारा संसार सिर झुकाएगा भी गल जचदी है ना। पर इत्थे फ्यूडल लॉज लॉर्ड्स ने कुछ प्रैक्टिसेस एस्टैबलिश कर दित्तियां ते असी माइनॉरिटी सी, असी मान लईआं, असी विरोध नहीं कदी किसे दा कीता। उहदे विच वी शायद कुछ चंगा होएगा, शायद उहनां दे जीवन दी सांझ बच्चियां नाल बहुत वधिया होएगी, मैं उस डेप्थ विच नहीं जावांगी। पर असी हफ्ता भर वर्ल्ड चिल्ड्रनस डे इस लई मनाउंदे हां कि साल दे इहनां दिनां विच साडे 0 to 18 साल दे बच्चियां दे जीवन विच की गैप्स ने, की कमियां ने, उन्हां नूं पड़चोल सकीए, उन्हां नूं सामने रख सकीए, ते उन्हां लई कोई टारगेट मिथ सकीए। ते असीं इह प्रोग्राम हुण हज़ारां विच कर रहे हां, इहनां प्रोग्रामां नूं असीं थोड़िआं च नहीं करदे। ते अज मैं कल रात एक बच्ची नाल सांझा कर रही सी, ते अज साडी स्थिति इह पहुँच गई है कि असीं आप सोचदे हां, पड़चोलदे हां कि मापे हुंदिआं असीं कोई बहुत वधिया मापे नहीं सी। अज दे मां बाप कोल टाइम नहीं, ते अज पेरेंटिंग एक बहुत वड्डी पेरेंटिंग एक बहुत वड्डा विशा इवें है। मेरे 2 बच्चे ने, दोनों का पालो पोषण बहुत ठीक होया है, दोनों की ग्रोथ भी बहुत ठीक हुई है, जीवन विच बहुत ठीक ठाक सब चल रहा है, गुरु का शुक्र है बहुत। पर मेरा बेटा मैनू कदे कदे कहिंदा है कि मम्मा तुसी दीदी नाल बायस सीगे। तो असी उन्हें समझाने बच्चे साडे समाज का ताना बाणा ही इदा है, साडे सिस्टम विच जो साडे फीयर ने, साडे डर ने,
जो खुल असी अपने पुत्र नूं देने आ धी नूं नहीं देंदे, असी धी नूं ज्यादा प्रोटेक्टेड रखते हाँ। तो इस करके कई बार वो कुछ इन्हों गल एक्सपोज अज बच्चे एक्सपोजर की गल करते हैं ना, पहला नहीं होंदा सी इन्ना, है ना। तो वह सोचता शायद कि नहीं मैं तो बहुत खुल के जिंदगी जी है, मेरी भैन उदा खुल के नहीं जी पाई। पर भैन अपनी थां ते कहती है कि मैनू बड़ी संतुष्टि इस गल की कि मेरे जीवन की रवानी बहुत ठीक है। रवानी ठीक की है कि बच्चों ने गुरमत क्लासा तो जिंदगी शुरू की, बहुत वड्डी गुरमत नहीं पढ़ी, बहुत वड्डे लंबरदार नहीं बने, पर जिथे जिथे गए गुरबाणी कीर्तन नाल थोड़ी सांझ रखी। चाहे विदेशां च पढ़न गए, ये गल्लां साडे काम दियां ने, क्योंकि गुरु नानक पातशाह दे दर ते बेबे नानकी जी तो असीं ये सिक्ख्या लै लई कि गुरमत संगीत साडा एक इलाही खजाना है। जे असीं उहदों उहदे नाल परिवार नूं बच्चों नूं जोड़ लिया तो साडे बच्चे टुट के भी मुड़ जुड़ जाणगे। असीं उत्थे होईए ना होईए जिथे साडे बच्चे होणगे, जे उहनां दे अंदर ये गुण ये बख्शिश ये गुरु घर की वडियाई नाल तुर रही होएगी तो यह रख बनेगी मेरे बच्चे की, और यह बनी भी। तो बच्ची मेरी वड्डी है 5 साल, बेटा मेरा उस तो छोटा है। बच्ची क्योंकि गुरु गुरसिख परिवार विच है, इंग्लैंड विच रहिंदिया होया भी सारा परिवार गुरु घर नाल जुड़िया, गुरु घर दीयां जिम्मेवारियां निभांदा, तो उसनू लगता है हुण क्योंकि उम्र का पड़ा आ गया। पहला बच्चे तो होर तरह नापदे तोलदे ने संसार की प्राप्ति नूं, पर एक समय तो बाद फिर साडी समझ सहज विच आउंदी है वधदी है। तो फिर वह कहती है कि मैं लगता है मैं अपन सारिया फ्रेंड्स तो बहुत वधिया। क्यों वधिया? कि मैं दुनिया के इन्ने विकसित देश विच रहण दे बावजूद भी अपन जड़ां नाल जुड़ी हुई हाँ। मेरे परिवार दे विच पंजाब वसदा है, मेरे परिवार दे विच गुरसिखी वसदी है, तो मेरे घर के फंक्शन गुरु की संगत हो जाते हैं जो परिवार के बच्चे बैठ के रल के कीर्तन सुना देंगे ने। यह प्राप्ति है। हुण मैनू लगता है जो आप पड़चोलीए, मैं गल शुरू तो इसलिए कर रही हाँ, तो असी जो कर रहे हैं बार वो ये है कि अज जी मैं गुरु घर के विच तुहाडे कोल आई हाँ, गुरु की बख्शिश नाल ही आई हाँ। तो बड़ा जरूरी है कि जे अज तो बाद मैं किसी होर ऑफिस च बैठी हाँ, चाहे वह किसी राइट्स का ऑफिस है, चाहे वह किसी काउंसलिंग का ऑफिस है, कोई भी है, मेरे तो आम आदमी के जीवन में एक फर्क होना चाहिए। मेरा इंटरस्ट, मेरा दर्द, मेरी अप्रोच, मेरी थ्रस्ट, बाबे नानक दी दित्ती थ्रस्ट चाहिए है। ताई ते फायदा है ना ये संगत करन दा अपना। सो मैं एक कह सकती हाँ कि चाहे मैं चाइल्ड राइट कमीशन की चेयरपर्सन होने के नाते प्रोग्राम कर रही हाँ, पर तुर अंदर जीवन विच एक सिख बनन दी तांग है। तुर अंदर ये लालच भी है कि गुरु साहब जो बाणी पढ़ते हैं जो सुनते हैं कित जीवन विच आ जाए, कितने साडे कम्मां विच उहदी झलक उहदी बख्शिश दिख जाए। गल तो ता ही बनेगी ना। बाबे नानक ने जीवन च यही किया सी। बाबा नानक किसी यूनिवर्सिटी च तो नहीं पढ़े, पर बाबा नानक ने अपनी कुल की उम्र के 70 वरिया विचों, आप सब नूं पता है 1469 विच प्रकाश होया, तो 1539 विच ज्योति जो समाया, मैं 1500 की गल कर लगी, 1500 विच गुरु साहब ने उदासियां आरंभ दित्तियां। 1500 तो लैके 1524 तक 24 साल 28,000 मील गुरु नानक पातशाह ने 4 उदासियां कर लिया। तो गुरु नानक पातशाह जिथे गए, मैं लगता है बाल उम्र तो ही गुरु नानक पातशाह की स्ट्रेंथ की सी, ताकत की सी। असी पढ़ते हाँ गुरु नानक बोले दरगह परवान, गुरु नानक दे बोल इलाही ने, गुरु नानक दे बोल दरगाहे परवान किवें ने, क्योंकि ओ सच की बाणी नानक आखे सच सुनाई सी सच की वेला। ते की नानक सच सुनावे ताई ओ इलाही होएगा? नहीं। जे बाबे नानक दा सिख भी सच ते खड़ जाए ना ते ओ भी उवें ही होएगा जिवें बाबे नानक दा होया। बाबा नानक ने संसार दे धर्मां नूं जातां नूं कबीलियां नूं
ਡੁੰਘਾਈ ਤੋਂ ਵੇਖ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ ਪਹਿਲਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਕੀਤਾ, ਗੋਸ਼ਟ ਕੀਤੀ ਜੋ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ ਚੋਂ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਅੱਜ ਆਈਟੀ ਦੇ ਯੁੱਗ ਨੇ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ ਚੋਂ ਗੋਸ਼ਟ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਚਾਰ ਜੀ ਚਾਰ ਅੱਡ ਕਮਰਿਆਂ 'ਚ ਬੈਠਦੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਕੰਪਿਊਟਰ 'ਤੇ ਹੈ, ਕੋਈ ਲੈਪਟਾਪ 'ਤੇ ਹੈ, ਕੋਈ ਟੀ ਵੀ 'ਤੇ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਮਾਰਟਫੋਨ 'ਤੇ ਹੈ। ਸਮਾਰਟਫੋਨ 'ਤੇ ਸਾਡੀ ਚੈਟ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਚੈਟ ਅੱਜ ਗੂੰਗੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਅੱਜ ਸਾਡੀਆਂ ਉਂਗਲੀਆਂ ਬੋਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਜ਼ੁਬਾਨ 'ਤੇ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਫੇਸਬੁੱਕ 'ਤੇ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ ਕਿੰਨੇ ਲਾਈਕ ਹੋਏ ਨੇ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਫੇਸਬੁੱਕ ਨੇ ਸਾਡਾ ਫੇਸ ਹੀ ਵਿਗਾੜ ਦਿੱਤਾ। ਜਿਸ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਪਿਆ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਇੰਨੇ ਵੱਡੇ ਚੈਲੇਂਜਸ ਅੱਜ ਸਾਹਮਣੇ ਕਰਨੇ ਪੈਣ ਸਾਈਬਰ ਵਰਲਡ ਦੇ, ਇਹ ਗੁਰਮਤਿ ਦੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਹੁੰਦਿਆਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਆਪ ਪੁੱਜੇ ਸਭ ਜਗ੍ਹਾ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਆਪ ਪੁੱਜ ਕੇ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਤੇ ਆਰੰਭ ਤੋਂ ਹੀ ਪਾਂਧੇ ਕੋਲ ਪੜ੍ਹਨ ਗਏ, ਬਾਲ ਉਮਰੇ ਹੀ ਅਲਟੀਮੇਟ ਪਾਠ ਪੜ੍ਹਾ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਜ ਦਾ ਸੰਸਾਰ ਵੀ ਦੇਵੀ ਦੇਵਤਿਆਂ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੂਰਤ ਕਰਕੇ ਜਾਣਨ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਹੋਰ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅਡੰਬਰਾਂ ਪਖੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਰੁੱਝਿਆ ਹੋਇਆ। ਕਮਾਲ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ, 550 ਵਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਵਿਜ਼ਨ ਕੀ ਸੀ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੋਚ ਕਿੱਥੇ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫੱਟੀ 'ਤੇ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਕਾਰ ਪਾ ਕੇ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਕੇਵਲ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਦੇ ਚਾਰ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਕੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਅਤੇ ਗੱਲ ਕਿਰਪਾ 'ਤੇ ਸੰਖੇਪ ਦਿੱਤੀ, ਉਸ ਨੂੰ ਮਨੁੱਖੀ ਜਾਮੇ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ, ਮੂਲ ਮੰਤਰ 'ਚ ਹੀ ਸਮਝਾ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਜੰਮਦਾ ਮਰਦਾ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਕੇਵਲ ਇੱਕ ਹੈ। ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਊਚ ਨੀਚ, ਜਾਤ ਪਾਤ, ਰਾਜਾ ਰੰਕ, ਇਹ ਗੁਲਾਮੀਆਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸਨ, ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਅੱਜ ਵੀ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਸਭ ਨੂੰ ਚੈਲੰਜ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਚੈਲੰਜ ਕਰਕੇ ਕੀ ਆਖ ਦਿੱਤਾ, ਕੁਦਰਤ ਨੇ ਦੋ ਜਾਤਾਂ ਬਣਾਈਆਂ, ਮਰਦ ਤੇ ਔਰਤ ਦੀ, ਨਰ ਤੇ ਮਾਦਾ, ਤੇ ਆਦਮੀ ਕੋਲ ਬਾਹਰ ਦੀ ਤਾਕਤ ਸੀ, ਔਰਤ ਕੋਲ ਅੰਦਰ ਦੀ ਤਾਕਤ ਸੀ। ਗੱਲ ਤੇ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨ ਦੀ ਸੀ ਨਾ, ਬਾਹਰ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸੌਖਾ ਤੇ ਅੰਦਰ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਔਖਾ ਪਰ ਸਥਾਈ। ਬਾਹਰ ਦੇ ਸਫ਼ਰ ਵਾਲੇ ਨੇ ਅੰਦਰ ਦੇ ਸਫ਼ਰ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਦੱਬ ਲਿਆ ਅਤੇ ਮੁੱਦਤਾਂ ਤੱਕ ਇਹ ਤਰਾਸਦੀ ਅਸੀਂ ਅੰਡਾਈ ਹੈ। ਪਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਬਲਿਆਰ ਜਾਈਏ, ਜਿੱਥੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਸਮਾਜਿਕ ਇਨਕਲਾਬ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਲਿਆਂਦਾ, ਉੱਥੇ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਇਹ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ, ਇਸ ਜੱਗ ਮੈਂ ਪੁਰਖ ਏਕ ਹੈ ਹੋਰ ਸਗਲੀ ਨਾਰ ਸਬਾਏ, ਕਿ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਸਭ ਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਇੱਕ ਹੈ, ਉਹੀ ਸਭ ਦਾ ਪ੍ਰਭੂਪਤੀ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀਆਂ ਉਸ ਦੀਆਂ ਜੀਵ ਰੂਪੀ ਨਾਰਾਂ ਹਾਂ। ਭਾਵ ਜੀਵਨ ਦਾ ਜੇ ਅਸੀਂ ਅਲਟੀਮੇਟ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਫਿਰ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਗੁਣਾਂ ਵਿੱਚ ਐਕਸੈਲ ਕਰਨਾ ਪਵੇਗਾ। ਇਹ ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਅਗਲੇ ਵਿਸ਼ੇ ਤੇ ਕਰਾਂਗੇ, ਇਸ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਬਹੁਤਾ ਨਹੀਂ ਜਾਵਾਂਗੀ। ਪਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼, ਉਸ ਵੇਲੇ ਔਰਤ ਤ੍ਰਿਸਕਾਰੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਆਖਦੇ ਨੇ ਭੰਡ ਜੰਮੀਏ ਭੰਡ ਨਿੰਮੀਏ, ਭੰਡ ਮੰਗਣ ਵਿਆਹ ਭੰਡੋ ਹੋਵੇ ਦੋਸਤੀ ਭੰਡੋ ਚੱਲੇ ਰਹੋ, ਭੰਡ ਮੂਆ ਭੰਡ ਪਾਲੀਏ ਭੰਡ ਹੋਏ ਬੰਧਾਨ, ਸੋ ਕਿਉਂ ਮੰਦਾ ਆਖੀਐ ਜਿੱਤ ਜੰਮੇ ਰਾਜਾਨ। ਭੰਡੋ ਹੀ ਭੰਡ ਉਪਜੇ, ਭੰਡੇ ਬਾਰ ਨਾ ਕੋਏ, ਨਾਨਕ ਭੰਡੇ ਬਾਰਾ ਏਕੋ ਸੱਚਾ ਸੋਏ। ਗੱਲ ਖਤਮ, ਕਿੱਥੇ ਬਰਾਬਰੀ ਲਿਆ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀ, ਸਾਹਮਣੇ ਬਰਾਬਰ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ, ਕੋਈ ਵਖਰੇਵਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਇਨਕਲਾਬ ਜਦੋਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਬੇਈ ਨਦੀ ਵਿੱਚ ਚੁੱਭੀ ਮਾਰੀ ਤੇ ਨਾਰਾ ਕੀ ਦਿੱਤਾ, ਲੋਕਾਂ ਆਖਿਆ ਨਾਨਕ ਡੁੱਬ ਗਿਆ, ਭੈਣ ਨਾਨਕੀ ਨੇ ਕੀ ਆਖਿਆ, ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਤਾਂ ਡੁੱਬਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਰਨ ਆਇਆ, ਨਾਨਕ ਡੁੱਬ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਅੰਤਰੀਵ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਜਦੋਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ, ਅੰਤਰੀਵ ਦਾ ਗਿਆਨ ਜਦੋਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ, ਉਦੋਂ ਹਰ ਔਰਤ ਨੂੰ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ।
ਸੋ ਇਹ ਤਾਂ ਮੰਨ ਲਈਏ ਨਾ ਇੱਕ ਮਾਂ ਦੀ ਕੁੱਖ ਚੋਂ ਦੋਨੋਂ ਜਾਏ ਸਨ ਤੇ ਵਿਜ਼ਨ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਸਿਮਿਲੈਰਿਟੀ ਵੀ ਹੈ ਜੇ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਖੋਜੀ ਹਨ ਜੇ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਹਰ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਤਹਿ ਤੱਕ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹਨ ਤੇ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਵੱਡੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੈ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਨੇ ਜੋ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਹੋਕਾ ਕੀ ਹੈ ਨਾ ਕੋਈ ਹਿੰਦੂ ਨਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਾ ਹਮ ਹਿੰਦੂ ਨਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਅੱਲਾ ਰਾਮ ਕੇ ਪਿੰਡ ਪਰਾਨ ਤੇ ਕੀ ਆਖਿਆ ਚੈਲੰਜ ਸੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਵੇਲੇ ਬ੍ਰਾਹਮਣਵਾਦ ਦਾ ਬੋਲਬਾਲਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹਕੂਮਤ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਜ਼ਬਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਾਕਮ ਕਾਬਜ਼ ਸਨ ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਖਿਆ ਹਿੰਦੂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੋਵੇਂ ਦਰਗੇ ਅੰਦਰ ਲੈਣ ਨਾ ਢੋਈ ਸ਼ੁਭ ਅਮਲਾਂ ਵਾਜੋਂ ਦੋਨੋਂ ਰੋਈ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਧਰਮ ਦੀ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਲੋਕ ਬੋਲੀ ਹੈ ਨਾ ਇੱਥੇ ਅਮਲਾਂ ਤੇ ਹੋਣੇ ਨੇ ਨਬੇੜੇ ਤੇ ਜਾਤ ਕਿਸੇ ਪੁੱਛਣੀ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਜਾਤ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛੀ ਜਾਣੀ ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੀ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਦੱਸ ਦਿੱਤੀ ਹਮ ਆਦਮੀ ਹਾਂ ਇੱਕਦਮੀ ਮੋਲਤ ਮੋਤ ਨਾ ਜਾਣਾ ਕਿਸ ਗੱਲ ਦਾ ਗੁਮਾਨ ਹੈ ਇੱਥੇ ਤੇ ਪਲ ਦਾ ਪ੍ਰਵਾਸਾ ਨੇ ਇੱਥੇ ਤੇ ਹਰ ਜਪਦਿਆਂ ਖਿੰਨ ਢਿੱਲ ਨਾ ਕੀਚੇ ਮੇਰੀ ਜਿੰਦੜੀਏ ਮਤ ਕੇ ਜਾਪੇ ਸਾ ਆਵੇ ਨਾ ਆਵੇ ਤੇ ਇੱਥੇ ਜਾਤ ਪਾਤ ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੇ ਕੀ ਆਖਦੇ ਨੇ ਜਾਣੋ ਜੋਤ ਨਾ ਪੁੱਛੋ ਜਾਤੀ ਅੱਗੇ ਜਾਤ ਨਾ ਹੈ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਫੱਕੜ ਜਾਤੀ ਫੱਕੜ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦੱਸਦੇ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਚਾਰ ਹਿੱਸੇ ਗਰੀਬੀ ਦੀ ਦੌਲਤ ਸੀ ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕਿੰਨੀ ਗਰੀਬੀ ਲੈ ਲਈ ਅਕਾਲ ਪੁਰਸ਼ ਤੋਂ ਤਿੰਨ ਹਿੱਸੇ ਗਰੀਬੀ ਲੈ ਲਈ ਝੋਲੀ 'ਚ ਪਵਾ ਲਈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਦੌਲਤ ਗਰੀਬੀ ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਆਪਣੀ ਜਾਤ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨੀਚਾਂ ਅੰਦਰ ਨੀਚ ਜਾਤ ਨੀਚੇ ਹੂੰ ਅਤ ਨੀਚ ਨਾਨਕ ਤਿੰਨ ਕੇ ਸੰਗ ਸਾਥ ਵੱਡਿਆਂ ਸਿਉਂ ਕਿਆ ਰੀਸ ਜਿੱਥੇ ਨੀਚ ਸੰਭਾਲੀਏ ਨੇ ਉੱਥੇ ਨਦਰ ਤੇਰੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਆਓ ਜਰਾ ਸੋਚੀਏ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਅਸੀਂ ਵਾਰਿਸ ਹਾਂ ਜੇ ਵਾਰਿਸ ਹਾਂ ਤੇ ਕੀ ਸਾਡੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਲਾ ਵਰਤ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸੁਭਾਅ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਓ ਹੁਣ ਅੱਛਾ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਮੈਂ ਬਿਨਾਂ ਮਾਈਕ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਵਾਂਗੀ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਉਣੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਤੇ ਇੱਥੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਵਨ ਮੰਤਵ ਜੋ ਦੱਸਦੇ ਹਨ ਸਾਨੂੰ ਚਿਤਾਰਦੇ ਹਨ ਰਹਿਣ ਗਵਾਈ ਸੋਏ ਕੇ ਦਿਵਸ ਗਵਾਇਆ ਖਾਏ ਹੀਰੇ ਜੈਸਾ ਜਨਮ ਹੈ ਕੌਡੀ ਬਦਲੇ ਜਾਏ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਪਾਂਧੇ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾ ਦਿੱਤਾ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਚਾਨਣ ਦਿਖਾ ਦਿੱਤਾ ਤੇ 11 ਵਰਿਆਂ ਦੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਾਲ ਨਾਨਕ ਹੋਏ ਨੇ ਇੱਕ ਰਸਮ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜਨੇਊ ਪਾਉਣ ਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਚੀ ਕੁੱਲ ਦੇ ਨੇ ਬ੍ਰਾਹਮਣੀ ਕੁੱਲ ਦਾ ਸੂਚਕ ਹੈ ਤੇ ਬਾਬੇ ਨਾਨਕ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਰਸਮ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਬੇਬੇ ਜੀ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਇਹ ਰਸਮ ਭੈਣ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਜੀ ਦੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਉਸ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਅਲੱਗ ਹੈ ਔਰਤ ਜਨੇਊ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਤੇ ਕਾਣੀ ਵੰਡ ਹੈ ਜੇ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਜਿਸ ਜਨੇਊ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦੇ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਪਾਵਾਂਗਾ ਤੇ ਇਹ ਜਨੇਊ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਚੱਲੇਗਾ ਇਹ ਤੇ ਧਾਗਾ ਹੈ ਇਹ ਤੇ ਮੈਲਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਇਹ ਤੇ ਟੁੱਟ ਜਾਏਗਾ ਇਹ ਤੇ ਸੜ ਜਾਏਗਾ ਪਰ ਪ੍ਰਥਾ ਬਲਵਾਨ ਹੈ ਪ੍ਰਥਾ ਜ਼ੋਰਵਾਰ ਹੈ ਜ਼ੋਰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੁੱਲ ਦਾ ਸੂਚਕ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਇਹ ਤੇ ਧਾਰਨ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਤੇ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਜੀ ਨੇ ਮੰਗ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਕਿਆ ਕਮਾਲ ਹੈ 11 ਵਰਿਆਂ ਦੇ ਬਾਲ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਸਮਝ ਦਾ ਸਿਖਰ ਦੇਖੋ ਤੇ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਆਖਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪਾ ਦਿਓ ਜਨੇਊ ਕਿਹੜਾ ਜਨੇਊ ਦਇਆ ਕਪਾ ਸੰਤੋਖ ਸੂਤ
जत गंडी सतवट। ए जनेऊ जी का है ता पांडे कत, दया धर्म का मूल है। पातशाह सानू दसते ने ना, पातशाह कहते जे दया रूपी कपाह है ता संतोख रूपी वट है ता जत ते सत दी गंड है ता ये जनेऊ मैनू पांडे पा दे, क्योंकि ये टुटेगा नहीं, इनू मैल नहीं लगेगी, ते ये मेरे नाल चलेगा, ये मेरा जीवन सवारेगा। धर्मी होने लई गुरु नानक पातशाह ने सानू दो गल्लां मुढ़ च दसियां ने, दया धर्म का मूल है, पाप मूल अभिमान। मेरी होमे, मेरा हंकार, मेरी मैं, बस इसे दा भार ही वड्डा हुंदा है। कहंदे ने की कारण है, जिउंदा बंदा पानी विच छाल मारे तरना ना आंदा होवे ते डुब जांदा है, मुर्दा तर के बाहर आ जांदा है कुछ समय बाद। क्यों? कहंदे ने जिउंदे बंदे दा हंकार बहुत भारा हुंदा है, मोया ओ मुक जांदा है, जो भार मुक गया ते फिर हौला ते तारी पेगा ना। एक दृष्टांत है साडे लई, ते गुरु नानक पातशाह ने सानू आरंभ विच ही जपजी साहिब राही जो बख्शिश कीती है, पहला तां उस अकाल पुरख नाल सांझ पा के उस नू प्राप्त करन दा तरीका दस दिता। बड़ियां थावां ते सुनी दा, एक मुसलमान दी लिखत भी बड़ी आउंदी है कि मेरे जीवन दे विच मूल मंत्र दी करामात होई। मैं सारी जिंदगी केवल मूल मंत्र पढ़िया ते मेरे हर कारज सिद्ध होए। मेरा बच्चा कैनेडा दे यूनिवर्सिटी च पढ़दा सी, उहदा कोई रूममेट बोधी बच्चा सी, ते जदों एग्जाम आए ते उह बच्चा चैंटिंग करदा सी, बोधी चैंटिंग करदे ने, ते उह मैनूं फोन ते कहिंदा है मम्मा कि उह मेरा रूममेट जिहड़ा उह चैंटिंग करदा है। मैं क्या की चैंटिंग करता है? कहिंदे वो इक्को ही लफज बोलता है, मैं पास हो जावां, मैं पास हो जावां, मैं पास हो जावां। अपने दिमाग नू फीड कर रहा है, कंडीशन कर रहा है, क्योंकि ये भी तो एक कंप्यूटर है ना, जेहो जी कमांड इनू देंगे ओहो जे अगों काम करेगा। मैं क्या अच्छा बस इन्नी की चैंटिंग करता है, तू की करना है? कहिंदा मैं भी सोच रहा की करिए। मैं क्या बस बेटा तुसी मूल मंत्र की चैंटिंग कर लो, सारे कारज विच ही आ जाने ने। संसार ते निरंकार दोनों की गल उहदे विच ही बन जाती है। गुरु नानक पातशाह ने सानू किसी कर्म कांड च पाया नहीं, सानू अल्टीमेट स्नेहा दिता है। ये चैंटिंग जे आपां बचपन च बच्चों नू पक्की कर देईए, ते जे किते उसनू गुरबाणी कीर्तन दे नाल सजा देईए अगे भी, अज बच्चे का माइंड बहुत पासे घूम रहा है। अज चारों पासे बड़े प्रैशर मेरे बच्चे उत्ते आ रहे ने। यू नीड समथिंग जिहड़ा मेरे बच्चे दे माइंड नू सूद करे, सब कॉन्शियस नू सूद करे। ते गुरु नानक पातशाह ने ते सानू अल्टीमेट दिता है। सुमेर पर्वत ते गए ने, सिद्धा नाल गोष्ठ कीती है, वो सिद्ध जो अपने आप नू संसार तो उच्चा समझते ने, जो गृहस्थ ते परिवार नू समझते ने कि साढ़े रहन लायक ही नहीं, असी इस नू छड्ड के त्यागी हो गए हाँ, उन्हां नू ग्रस्त की परिभाषा ही नहीं दसी। गुरु नानक पातशाह ने उन्होंने सुनिया भी है, उन्होंने समझा भी है, उन्होंने डायलॉग भी किया, तो उन्होंने सवालों का बाकमाल जवाब भी दिता है। सिद्धा ने सवाल किया, कवन आरंभ कवन मत वेला, कवन गुरु किसका तू चेला। वो कहते कल का बालक आ गया, ये साढ़े तक पहुँच किदा गया, इतने तो पहुँचना ही आसान नहीं। तो गुरु नानक पातशाह ने सहज आख दिता, पवन आरंभ सतगुर मत वेला, शब्द गुरु सुरत धुन चेला। हुण संसार दे इतिहास विच धर्मां नू वेख लो, कल्चर्स नू वेख लो, एजुकेशन नू वेख लो, इस दर्जे दा इलाही संदेश तुहानू किते दुबारा नहीं मिलेगा। समुचे संसार नू अज इस दी लोड़ है। अज संसार दे धर्म जदों अपने इशूज नू लैके बैठे हन सर्व धर्म सम्मेलन दे रूप विच, ते उन्हां ने ओट गुरु ग्रंथ साहिब जी दी लई है।
उन्होंने मैसेज लिया है संसार अमन शांति ले यूनिवर्सल ब्रदरहुड का, तो उन्होंने सुनेहा लिया है गुरु ग्रंथ साहब जी विचों, अपन मीत हम सब को कीना हम सबना के साजन। उन्होंने भी बाबे नानक का पहला चैलेंज जो समाज नू संसार नू दिता गया, जो तो प्रेम खेलन का चाहो सिर तर तली गली मुरियाओ, इत मार्ग पैर तरी जय सिर दी जय कार ना की जय। इस सिर देना की है, मैं कल गल कर रही सां, इस सिर देना कोई जंग दे मैदान विच जाना नहीं है, इस सिर देना है मेरी मैं देना, इस सिर देना है गुरु घर विच आके मत्था टेकन दी जाच सकना, इस सिर देना है तू समरथ वड़ा मेरी मत थोड़ी राम, पाले अकिरत कना पूरन दृश्य तेरी राम, कि उस अकिरत कणता दा एहसास असी अपने औगणा नू अपने अगे रख के स्वैच पड़चोल कर सकते हैं, ये पहला सवाल है साडे लई। गुरु साहब रोज कहिंदे ने भांडा धोए बैस धूप दो तो दुध देखो जाओ, क्योंकि जब तक ये मैल ना उतरी, जब तक ये भांडा साफ नहीं होया, ये कुछ भी पाओगे कुछ काम नहीं करेगा, पहला ये भांडा धोना बड़ा जरूरी है। इस भांडे की सफाई पहली एक्सरसाइज है, तो उस सफाई लिए असी संगत करते हैं, संगत करते हैं इसलिए जो गुरु नानक पातशाह ने आख दिता सानू कि अकाल पुरख एक है तो सब विच रमिया होया है। असी रोज शाम नू पढ़ लेंदे हाँ, सब मैं जोत जोत है सोए तिस दे चानन सब मैं चानन होए। गुरु नानक पातशाह कहिंदे चंगा फिर संगत विच बह के वेख ना कि सारियां च तैनू एक जोत दिसदी है। गुरु नानक पातशाह ते सानू सवेरे कह देंदे ने नितनेम करदे आ, मन तू जोत स्वरूप है अपना मूल पछाण। ये मूल पछाणन लई ये साडी लैब है, ये साडी लैबोरेटरी है, कि सारा दिन काम करदे आ संसार विच विकारी हो जांदे आ, वस नहीं तिलकण विच तिलक जांदे हां, पर जिन्नी देर गुरु घर विच हाँ, जिन्नी देर अभ्यासी हाँ खोजी हाँ, उन्नी देर ते मैनू सारे विच इक ओ नजर आवे, उन्नी देर विच ते मैनू सारे इको रूप नजर आण, सब विच इको खुशबू आवे, बस जदों ये हो गया भांडा आपे ही साफ हो जाएगा। की कीता सी संसार ते ओ भगतां ने जिन्हां ने चमार हुंदियां रविदासी हुंदियां कसाई हुंदियां नीवी जात दे हुंदियां भी अज गुरु नानक दे बराबर दर्जा प्राप्त कीता। भगत रविदास जी की गल मैं हमेशा आखदी हाँ, तू तू करता तू हुआ मुझ में रहा ना हूं, जब आपा पर का मिट गया जत देखा तत तू। गल ते इन्नी है, जुत्तियां गंढ दे गंढ दे बस चित्त नू गंढ लिया, जो बात कबीर जी ने गुरु नानक साहब तो पहला कह दिती। प्रेम दिया जो सवाल गुरु नानक पातशाह ने पाया, भगत कबीर जी ने पहला आख्या कहो कबीर जन भये खालसे, कदों प्रेम भगत जै जानी। खालसे दी परिभाषा भगत कबीर जी ने मिथ दित्ती, गुरु नानक पातशाह ने उस खालसे दे जीवन दी कला सिख घर विच आरंभ दित्ती जदों बेई नदी विच चुब्बी मारी 1499 विच, 200 वरे पहला 200 वरियां दा लंबा सफर कीता खालसे दी सिरजना तक गुरु पंथ ने, ते फिर संसार नू इलाही सोहना मनुख मिलिया सरबंस वार के सरबंस दानी पिता ने खालसे दी सिरजना कीती, ते ऐलान की कीता खालसा मेरो रूप है खास खालसे मैं हूं करो निवास। ते की आख्या शर्त की सी, जब लग खालसा रहे न्यारा तब लग तेज दियो मैं सारा, जब ए गए बिपरन की रीत मैं ना करूं इनकी प्रतीत। हुण किवें बच्चियां नूं दसीए सच है, किवें दसीए कि ए करामात तो वध जीवन विच घटदा है, क्योंकि साडे जीवन विच ओ सच नहीं, साडा जीवन अज खालस नहीं।
सानू तो दिन में 50 वारी झूठ बोलना पैंदा छोटी छोटी गल करके। शुक्र है इतिहास के सुनहरी पन्ने गवाह ने, अज विदेशां दी धरती ते सारागढ़ी दे सिंघां नूं सल्यूट हो रहा है। सारागढ़ी दे सिंघां दी की करामात सी, बस जब लग खालसा रहे न्यारा। खालसे दा न्यारापन संसार दे इतिहास विच सिर चढ़ के बोलिया है, पर खालसे दे घर विच अज उह भरोसा नहीं। बिना भरोसे तो शक्ति किदां पैदा होवेगी। बाबे नानक दी बात अज बहुत जरूरी है, किसी लैक्चर वजो नहीं, बात पाउण वजो, डायलॉग करन वजो, कि आओ आपो विच सवाल करिए, आओ अपने राह दीआं रुकावटां नूं विच कट्ठी होई मैल नूं बाहर कढ़न दीआं जुगतां बनाईए, आओ अपने जीवन विचों चमक पैदा करिए कि सह सुभाए बच्चे सवाल करके साडे कोल आ जाण। साडा उपदेश साडे बच्चे दे काम नहीं आवेगा, एक पक्की गल है, क्योंकि साडी हालत है अवर उपदेशे आप ना करे, आवत जावत जनपे मरे। साडे जीवन विच गुरबाणी घट नहीं रही, साडा जीवन गुरसिखी जीवन नहीं है, ते असी वड्डे हो के बच्चे नूं आखदे ने जे बच्चा अगो सवाल कर दवे, बच्चा अगो सानू जवाब दे दे, ते असी आखदे आ तू छोटा हो के मेरे अगे सवाल करदा। असी अपना वड्डप्पन बच्चे उत्ते थोप रहे हाँ, ते फारसी की बड़ी खूबसूरत कहावत है, अमीरी बा दिल ना बा माल, बजुर्गी बा अकल ना बा साल। इत्थे ते अकलां दी बात 7 वरियां च हो निबड़ी। इत्थे एक पासे 80 सालां दा बाबा दीप सिंह खंडा खड़का सकदा है, शरीर दी ताकत संसार लई मिसाल बन सकदी है, ते क्यों ना बने। असी 60 वरियां च रिटायर होके कहने आ बहुत जी लिया, बहुत कुछ कर लिया, हुण आराम करिए, ते बाबा नानक जीवन दे उस पड़ा च आके 1524 तो बाद खेती दी किरत अपना रहे ने, संसार नूं धर्म दा सुनेहा देण लई पहली गल आख रहे ने किरती होना, ते आप किरती होके जीवन दे अंतले पड़ा विच खेती कर रहे ने करतारपुर दी धरती ते। सिख दा धर्म जे एक शब्द विच कहना, ते बाबा नानक ने किरत दस्या कि सिख धर्मी होवे, किरती होवे, ते हक हलाल खादा खावे। पर असी ते करामाती बाबा बना दिता कि बाबा जी ने अपना उदासियां दा सफर आरंभिया, अहमदाबाद गए, मलक भागो दा भोजन इनकार दिता, भगत लाल भाई लालो दे घरे रोटी खा ली, ते दोनों रोटियां विच लहू ते दुध दिखा दिता, गल खत्म हो गई, क्योंकि वह बाबा नानक सी, वह करामात सी। असी ते आम संसारियां, साडा इस गल नाल की लेना देना, जबकि ये जो विजुअलाइज किया गया है इस स्पष्ट करन लई है। असल गल तां इह है कि बाबे नानक दा तर्क इह सी कि अहमदाबाद दे बाहर जाके पिंड विच बाबा नानक ने अपना डेरा लाया, उत्थे पिंड विच ब्रह्म भोज हो रहा सी, मलक भागो दे पकवान पक्के सन, सारा पिंड उत्थे ब्राह्मण उच्ची कुल वाले बाकी सारे जाके छक रहे सन, गरीब गुरबे भिखारियां वांगू बह के छक रहे सन। बड़े हंकार विच जदों मलक भागो नूं पता लगदा है कि बाबा नानक उच्ची रूह दरवेश फकीर पिंड विच आए ने, सद्दा दित्ता है, ते बाबे नानक दा डायलॉग, ते बाबे नानक दा भाई लालो दे घर जाना, गरीब तरखाण दे घरे निवास करना, क्योंकि बाबे नानक ने आख दिता ना अपनी जात नीचा अंदर नीच, जात नीची हो नी अत नीच है ना। ते बाबा नानक ने मलक भाई लालो दे घर कोदरे दी रोटी नूं अमृत जान के छकिया, मलक भागो दे भोजन नूं नकार दियां साडे लई संसार लई सुनेहा दिता है, काल खाए किच हथों दे नानक रा पछाणे से। आओ सारे बोलिए, काल खाए किच हथों दे नानक रा पछाणे से। ते की आख्या, हक पराया नानका उस सूअर उस गा। साडे देश विच इस वेले एक बहुत वड्डी गल चल रही है, गऊ पूजा गऊ रखिया। मैं पिछले वरे भोपाल इस तरह गुरु नानक साहब दे पुरब ते गई, ते उत्थे मैं वेख्या
आले दुआले बहुत प्रभाव है, हिंदू कम्युनिटी बहुत ज्यादा है, तो मैं उत्थे गल कीती कि मैनूं दसो गऊ रखिया तुहाडा धर्म है, गऊ माता नूं कह के तुसी माता पूज रहे हो, पर जे मैं तुहानूं चैलेंज करां कि तुसी सारे बेईमानी दा धन खा रहे हो, करप्शन अज पहले तो किन्नी वधी होई है, ते दसो ये किन्ना जायज है गऊ नूं माता कहना, गऊ नूं पूजा करना, बेईमानी का धन खाना, करप्शन का पैसा घर विच देना। बाबा नानक ते आखदा हक पराया नानका, उस सूअर उस गाय, जे मुसलमान लई सूअर मारना धर्म के विरुद्ध है, हिंदू लई गां नूं मारना धर्म के विरुद्ध है, तो बाबा नानक कहिंदा साडे लई संसार लई मनुख लई हक पराया खाना भी उन्ना ही वड्डा पाप है। प्रोग्राम तो बाद किन्ने सारे जने कट्ठे होके मेरे को आ गए, वो कहिंदे जी असीं इत्थों दे स्वयं सेवक हाँ, असीं संगी हाँ, पर अज असीं बड़े खुश हाँ, सानू बहुत चंगा लग्या कि तुसीं साड़ियां अखां खोल दित्तियां ने। गल बेशक साडे लई चुभवी है, पर यह इलाही सच है, तो सानू समझ के समाज सुधार लई तुरना पवेगा। तो सानू ते बाबे ने इस तों भी अगे तोर दिता, बाल उमरे किरत दे नाते 20 रुपए का सौदा जो करन गए, सच्चा सौदा करके गुरु नानक साहब ने भुखे साधुओं नूं भोजन ही नहीं छकाया, सानू दसवंध की पिरत भी दे दित्ती कि गुरु का सिख हक हलाल की रोटी खाए, तो गुरु का सिख अपनी नेक कमाई विच्चों दसवंध कढ के किसी लोड़वंद ते लाए। अज आपां वेखीए साडा दसवंध निकल रहा है, ते जे निकल रहा ते किते ए ते नहीं हो रहा कि गुरपुरबां ते असी 36 तरह के पकवान बना के आपे छक के कह रहे हैं भी मेरी सेवा हो गई। गुरु का लंगर तां किसे भुखे लई है, गुरु साहब ने ते जदों दसवंध दी पिरत पाई है उदों ए भी आख्या है कि गुरु दे गोलक गरीब दा मूंह है। इस सानू पड़चोलना पवेगा कि किस लैवल दी सिद्धांतक तौर पर साड़ी ये सेवा सेवा है। किरत दी बात पांदिया सानू ये सीखना होवेगा, किरत दे नाल प्रेम जोड़ दईए साडे जीवन विच। अज बहुत वड्डी लोड़ इस गल दी है कि किरत दे नाल वंड छकन दी गल करदिया, जिथे गुरु नानक पातशाह दी बख्शिश वरत रही है, नानक नाम चढ़दी कला तेरे भाणे सरबत दा भला, जिथे गुरु नानक दा सिख संसार विच किसे तरह की भी मुसीबत औकड़ आन ते ढाल बन के खड़दा है, गरीब गुरबे की रक्षा करदा, चाहे वह दुनिया के किसी कोने ते कोई वड्डा चैलेंज होए, सुनामी होए, कोई काल होवे, किते अग लगी होवे आस्ट्रेलिया दे विच, किते कुछ होवे, गुरु दा सिख पहुंचदा उत्थे। उसका पहला धर्म यह भी है कि वह अपने परिवार के दुख सुख नूं भी समझे। सिख परिवारां विच जिहड़े बच्चे प्रॉपर एजुकेशन नहीं लै पा रहे, सिख परिवारां दे विच जिहड़े बच्चे मायक तौर ते पिछे रह रहे, जिहड़े परिवारां दी किरत चंगी नहीं चल रही, उन्हां दी संभाल भी पहलां ते जमाती होके सिख तुरे ना, पहली बात है किरत उस दी सच्ची सुची होवे, दूजा उस दी ओह जमात करामात बनावे। मैं कल कहा सी, मैं रोज़ कहांगी, एक गल सानू ज्यूज को सीखनी पवेगी, चंगी गल कितों भी लैनी चाहिए है। सिख कौम ने इस देश दे राखे बन के इस मिट्टी दियां मावां धीआं दी रक्षा करदिआं अनेक वार अणगिणत गिनतियां विच बलिदान दित्ते ने, चाहे वह मुगलों को इस देश नूं आजाद कराउण दी गल सी, चाहे जदों मुगलों ने इत्थे मंदरां नूं ढा टेरी करके इत्थों दे सारे सोने लुट के लै गए, जदों इस धरती दियां धीआं गजनी दे बाजार विच कौडी कौडी दे बदले विकण लगियां, जदों अंग्रेज़ां ने इस धरती ते कब्जा किया, अंत नूं तुसीं वेखोगे कि 90% तो वध कॉन्ट्रीब्यूशन सिख कौम की रही है, क्योंकि सरबत दा भला साडा पहला धर्म है। पर दूजे पासे वेखो, ज्यूज एक ऐसी कौम है जिन्हां उपर हिटलर ने अत दा तशद्दुद किया, उन्हां नूं खत्म करन दा यतन किया, पर
उस दे बदले विच की होया, जूस चाहे बहुत थोड़े रह गए, दुनिया दे जिस कोने च गए, अज उन्होंने अपनी अलग टेरिटरी भी ले ली। अज हर जीव अपना धर्म समझदा है कि उसकी कौम का हर बच्चा सिखियत होवे। हर जीव के परिवार का यह डिसिपलिन है कि घर के जदों बच्ची धी नूं जदों कंसीव करती है उसका बच्चा होने वाला हुंदा है, तो घर में एक एनवायरमेंट पैदा करते हैं। जिस तरह ही कंसीव हुंदा कि उन्होंने घर में कोई ऐसा बंदा ना आवे जो नैगेटिव एनर्जी लैके आवे, उन्होंने घर में कोई ऐसा बोल कबोल ना होवे जो बच्ची दे मेंटल पीस नूं डिस्टर्ब करे, उन्होंने घर में कोई नशा कोई तंबाकू कोई ऐसी चीज ना वरती जाए, उन्होंने घर में 9 महीने एक खेड़े का माहौल रहे, एक हैल्थी एटमोसफेयर रहे। क्यों? क्योंकि वह जानते ने कि यह बच्चा जो संसार विच आएगा यह मेरी कौम का भविख है, तो उसकी सेहत साड़ी पहली जिम्मेवारी है। भाई वीर सिंह जी ने जो किसी ने पूछा सी कि बच्चे की वधिया परवरिश कदों तो शुरू हो सकती है, तो उन्होंने जवाब सी बच्चे के जन्म तो 18 वरे पहला। भाव जे सानू हैल्दी चाइल्डहुड चाहिए है तो सानू पहला हैल्दी मावां तैयार करनिया पैणगियां, सानू मां नू सिखियत करना पवेगा। अज सवाल साडे उत्ते है कि असी अपने घरां विच इह गल कर पाए हाँ, इह समझ डिवैलप कर पाए हाँ। बाबे नानक ने तो 550 वरे पहला संसार नू चैलेंज कर दिता कि यह औरत निंदनी नहीं, यह कलंकनी नहीं, यह पैर की जुत्ती नहीं, बल्कि यह तो अध्यात्मक पंथ ते भी पथ प्रदर्शक है। भाई गुरदास जी कहते ना लोक वेद गुर ज्ञान विच अर्ध शरीरी मोख द्वारी, यह तो मोख द्वारी है। तो इस जग में पुरख एक है और सगली नार सभा कह के वड्या दिता, वड्याया ही नहीं। इतिहास में गुरु नानक पातशाह के नाल बेबे नानकी का भी पूरा जिक्र उवें ही आता है, उसे सत्कार नाल आता है। तो सारे गुरु साहबां दे नाल गुरु महलां दा परिवारां दा नाम उवें ही चलता है। बेबे नानकी जी ने केवल गुरु नानक पातशाह नूं पछाणिया ही नहीं, बेबे नानकी जी ने जो गुरु नानक पातशाह उदासियां लई तुरन लगे देखिया कि भाई मरदाना जी बड़े उदास बैठे ने। बेबे नानकी जी ने भाई मरदाना जी नूं पुछया कि आप जी उदास क्यों हो, निमो झूणे क्यों बैठे हो? तो भाई मरदाना जी का जवाब सी कि मैं गरीब मरासी हाँ, नानक नाल वैसा तो मेरे बाल भुखे मरसन, मैं गरीब हाँ, मेरे बच्चों का पालन पोषण कौन कर सी। इस फिक्र विच भाई मरदाना जी बैठे सन, तो बेबे नानकी ने उस वेले की आख्या, अज तो तुसां दे बाल असां दे होए। ते भाई मरदाना जी ने बेबे नानकी ने निश्चिंत कर दिता, परिवार की जिम्मेवारी तो मुक्त कर दिता। संसार के इतिहास विच पंथ प्रचार की पहली मोढ़े नाल मोढ़ा जोड़ के तुरन वाली बेबे नानकी नूं असी इवें याद करिया करिए। इत्थे ही नहीं, नाल ही जो रबाब बेबे नानकी जी ने भाई मरदाना जी नूं भेंट की, जिसने मुढ़ बंधिया गुरमत संगीत का, जिसने मुढ़ बनिया संसार के इतिहास विच, जे गुरु नानक पातशाह ने सानू इलाही सुनेहा दे के संसार नू दसिया भी जम्मण ते मरण वाला कदी तुहाडा गुरु नहीं हो सकता, शब्द गुरु है जो सतगुर मेरा सदा सदा, ना आवे ना जाए ओ अविनाशी पुरख है सब मैं रहा समाए। ते फिर उस शब्द नू इलाही रागां दे नाल परो के समुची गुरु ग्रंथ साहिब जी दी बाणी श्री राग तो लैके जय जयवंती राग तक 1430 अंग शिंगारे गए। इन्नी अमीरी संसार दे किसे धर्म किसे कल्चर विच नहीं है, ते की साडा धर्म नहीं मण जांदा कि अपने खजाने नू रज रज माणीए, अपने खजाने नू रज रज हंडाईए, ते ये गुरमत संगीत साडे घरां दी वाड़ बन जावे। बाल उम्रे असी अपने बच्चों नू हरमोनीयम तबले ते साजां नाल जोड़ के सहजे ही उन्हां दे खून विच गुरमत संगीत दा वहाव परवाह चला दईए, तां जो
संसार की जिहड़ी मैंटल डिप्रैशन अज है, संसार दे विच अज सैकेटरी साइकोलॉजिस्ट की जिहड़ी लोड़ है, मेरे बच्चे नूं अध्यात्मक का एक खजाना जदों म्यूजिक दे नाल ओत पोत होके मिलेगा, उसके जीवन में एक नवी रूहानी मिल जाएगी। इस खजाने नूं इदां समझण की लोड़ है। बेबे नानकी दे सुनेहे नूं अज सानूं घर लैके जाण की लोड़ है कि जे मावां हुंदियां काम नहीं किया तो नानी दादी हुंदियां असीं अपने घर दे विच गुरमत संगीत नूं प्रधानता देवांगे। असीं अपने घर की रसोई नूं वाहिगुरू वाहिगुरू सिमरन दे नाल गुरु का लंगर बनावांगे। घर की बनन वाली सब्जी विच कड़छी मारदियां आटा गुनदियां वाहिगुरू वाहिगुरू का सिमरन जरूर गुनांगे। यकीन जाणियो, साइंस भी कहती है, डॉक्टर भी कहता है, कोई साइकेट्रिस्ट कोई साइकोलॉजिस्ट तुहाडे इलाज लई आंदा है। अज पछमी देशों च हो गया फैमिली डॉक्टर दे नाल फैमिली साइकेट्रिस्ट भी है। वह की करते हैं, केवल तो केवल अद्धा पौना घंटा बह के तुहाडे नाल गलबात करते हैं, तुहाडे नाल डायलॉग करके तुहाडा तुहानूं रिलीज़ कर देंदे ने, तुहाडी पेन तुहाडे विचार राहीं बाहर निकल जाती है, तुसी खाली हो जाते हो, तुसी हौले हो जाते हो, तो तुसी आखते हो कि साइकेट्रिस्ट ने मैनूं ठीक कर दिता। दूजी साइंटिफिक दवाई उन्होंने वो गोली है जो तुहाडे दिमाग दियां नसां नूं सुन्न कर देंदी है, तो तुहानूं नींद लिया देंदी है, और उहदे उपर ही लिखिया हुंदा है कि वह सेहत लई लैणी ठीक नहीं। द बेस्ट थिंग इज टू मैडीटेट। जाके यूट्यूब ते देखना के गुरमत संगीत या संगीतमई मैडिटेशन तुहाडे लई किन्ना करिश्मा कर सकती है जीवन में। बलिहार जाइए बेबे नानकी दे उस विजन चो जिन्हां ने आरंभ तो सानू इहदे नाल जोड़ दिता, मनुखता नूं उस दी परिभाषा दस के सच दे राह ते तुरन दी बात पाई। जपजी साहब दी पहली पौड़ी सानू रोज आखदी है कि सचियारा होई है किव कूड़ै टुटे पाल हुकम रजाई चलना नानक लिखिया ना। गल ते की है कि 84 लाख जूनां तो बाद मनुख दी देह विच आए हाँ, ते इस देह विच आ के असी प्राप्त की करना है, वह पैदा करने वाले करते दे बराबर का दर्जा। छोटी मोटी प्राप्ति नहीं करनी, इस संसार दियां प्राप्तियां इत्थे रह जानियां। लंकागढ़ सोने का पया मूर्ख रावण क्या लै गया, कहत कबीर कुछ गुण विचार चले जुआरी दोए हाथ झाड़। जाना है खाली जाना है, खाली आना है खाली जाना है, विच विचाले हंकार पाल के विच विकाले विचाले ओम समान पाल के जो मेरे नाल नहीं जाना। गुरु नानक साहब दे जीवन दियां इन्नियां साखियां ने, एक साखी सी सुनाने गुरु नानक साहब ने सूई दे दी सिख नूं कि मैनूं अगले जन्म विच दे दई, समझाउण लई किन्नियां साखियां ने गुरु नानक साहब दियां। पर गुरु नानक साहब का एक इलाही सुनेहा जो सानूं रोज लई है सचियार बनन दे लई, मोह के बोलन बोली है जित सुन तरे प्यार, अमृत वेला सच नाओ वड्याई विचार। अमृत वेले दी संभाल जो सानू दे दित्ती, किते अमृत वेले गुरु नाल प्रेम विच बाणी पढ़दे आ उह प्रेम परिवार विच आ जावे। क्योंकि गुरु नानक पातशाह कहंदे ने मिठत नीवी नानका गुण चंगियाईआं तत, सब चंगे गुणा तो उच्चा गुण है मिठा बोल। दो मिठे बोल तलवार दी धार तो वध काम करदे ने। किसे नूं अपने काबू च करना है, किसे नूं अपने वस विच करना है, किसे नूं अपने प्रेम कलावे विच लैना है, केवल दो मिठे बोलां दी लोड़ है। पर उह मिठे बोल कदों होणगे जदों इह हौमे दी कंध टुटेगी, इह कूड़ दी पाल टुटेगी। कूड़ दी पाल टुटेगी उदों जदों सब मैं जोत दिखेगी, ते उस लई बहुत सिंपल सुखैन महाराज गुरु साहब ने दस्या हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया नाल, कि गुरु दे सिख दे जीवन दी अवस्था यह बन जावे कि जे सुख दें तां तुझे अराधी दुख भी तुझे त्याई, जे भुख दें तां इत ही राजा दुख विच सुख मनाए। क्योंकि गुरु नानक पातशाह कहिंदे सुख दुख दोए कपड़े, दोए दर कपड़े पहरे जाए मनुख। समाज विच विचरदियां परिवार विच विचरदियां संसार विच विचरदियां दुख सुख ते आउणे ने, पर जे उस दा हुक्म जान के तुरंगे ते फिर दोनों बराबर लगणगे, ना सुख रहे ने सदा ते ना दुख रहने ने सदा। ये ते मेरी शख्सियत दा इम्तिहान है या मेरे विकसण दा मौका है, ते जदों
ਤੁਸੀਂ ਹੁਕਮ ਰਜ਼ਾਈ ਚੱਲਦੇ ਹੋ ਤੇ ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਚਾਰ ਵਾਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸੁਣ ਕੇ ਮਨ ਤੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਬਸ ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਟੇਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕੇਵਲ ਤੇ ਕੇਵਲ ਇੱਥੇ ਸੋਝੀ ਪਾਣੀ ਹੈ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਨਾ ਲੱਗ ਕੇ ਨਿਰੰਕਾਰ ਦੀ ਬਾਤ ਸੁਣ ਕੇ ਤੁਰਨਾ ਵਿਸ਼ਵੀਕਰਨ ਦੀ ਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਅੱਜ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਉਸਦੀ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਕੀ ਹੈ ਅੱਜ ਦਾ ਮਨੁੱਖ ਬਹੁਤ ਬੋਣਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਪਦਾਰਥਾਂ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਡਿਵਾਈਸਿਸ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਹੋ ਗਿਆ ਬਹੁਤ ਬੋਣਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਮਨੁੱਖ ਨੇ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਕੀ ਦਿੱਤਾ ਦਿੱਲੀ ਵੱਡੀ ਮਿਸਾਲ ਹੈ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪੋਲਿਊਸ਼ਨ ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਆਉਂਦੇ ਸਾਰ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਸਾਹ ਲੈਣਾ ਹੀ ਬੜਾ ਔਖਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਆਈ ਹਾਂ ਆਓ ਦਿੱਲੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਹੀ ਦੱਸੀਏ ਬਾਬੇ ਨਾਨਕ ਨੇ ਤੇ 550 ਵਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਆਖਿਆ ਸੀ ਕੀ ਆਖਿਆ ਸੀ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹੱਤ ਜੇ ਅਸੀਂ ਪਵਨ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਮੰਨਦੇ ਤੇ ਪਲਿਊਟ ਨਾ ਕਰਦੇ ਨਾ ਜੇ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਪਿਤਾ ਮੰਨਦੇ ਤੇ ਫਿਰ ਦੱਸਦੇ ਜਾ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਸਰਜਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛੋਟੇ ਟੋਇਆਂ ਟਿੱਬਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਭਾਈ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਭਗਤੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਮਨੁੱਖਤਾ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਪਾਪ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਭਵਿੱਖ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਹੀ ਬੂੰਦ ਬੂੰਦ ਲਈ ਤਰਸਣਗੇ ਤੇ ਇਹ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਮਾਂ ਕਹਿ ਕੇ ਸਤਿਕਾਰਦੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਵਿੱਚ ਪੈਸਟੀਸਾਈਡ ਨਾ ਪਾਉਂਦੇ ਤੇ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਜਾਂਦੇ ਨਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ 'ਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਕੈਂਸਰ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸੁਣੀ ਗਲੂਟਨ ਵੀਟ ਐਲਰਜੀ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸੁਣੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਐਲਰਜੀਜ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸੁਣੀਆਂ ਇਹ ਐਲਰਜੀਜ ਪੈਸਟੀਸਾਈਡ ਦੇ ਜਨਮ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਕੀ ਕਰੇ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਤੇ ਹੋਕਾ ਦੇ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਗਏ ਚਾਨਣ ਦਿਖਾ ਗਏ ਪਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਅੰਨੇ ਬੋਲੇ ਰਹਿਣਾ ਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਗੱਲ ਬਣੇਗੀ ਆਓ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਇਹ ਸ਼ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਛੰਡਾਈਏ ਪਵਨ ਸ਼ੁੱਧ ਕਰਨ ਲਈ ਜਿੰਨੇ ਬੂਟੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਆਕਸੀਜਨ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਗਮਲਿਆਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਲਾਈਏ ਘਰ ਨੂੰ ਭਰ ਲਈਏ ਉਹ ਸਾਰੇ ਗਮਲਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਜੋ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਆਕਸੀਜਨ ਆਪ ਪੈਦਾ ਕਰੀਏ ਕਿਸੇ ਲਈ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਕਰ ਸਕਦੇ ਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪ ਸਵਾਰੇ ਮੈਂ ਮਿਲਿਆ ਸੁੱਖ ਹੋਏ ਆਪੇ ਤੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਈਏ ਪਾਣੀ ਦੀ ਬੂੰਦ ਬੂੰਦ ਬਚਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਇੱਕ ਇੱਕ ਬੂੰਦ ਬਚਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਪਾਣੀ ਦਾ ਗਲਾਸ ਅੱਧਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਅੱਧਾ ਹੀ ਪੀਏ ਟ੍ਰੇਨ 'ਚ ਗਏ ਹਾਂ ਵੱਡੀ ਬੋਤਲ ਮਿਲੀ ਹੈ ਜੇ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਤੇ ਅੱਧੀ ਨਾਲ ਲਏ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾਲ ਕਿਉਂ ਲੈ ਕੇ ਤੁਰੇ ਹੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਾਕੀ ਦਾ ਵੇਸਟ ਕਿਉਂ ਕਰਨਾ ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਧਰਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰਗੈਨਿਕ ਦੀ ਬਾਤ ਪਾਈਏ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਉੱਤਮ ਖੇਤੀ ਮੱਧਮ ਵਪਾਰ ਕਿੱਦ ਨੌਕਰੀ ਉੱਤਮ ਖੇਤੀ ਜਦੋਂ ਸੋਨਾ ਉੱਗਦੀ ਸੀ ਜ਼ਮੀਨ ਜਦੋਂ ਪੈਸਟੀਸਾਈਡ ਨਹੀਂ ਨੈਚੁਰਲ ਖਾਦਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ ਅੱਜ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਲੋੜ ਹੈ ਇਸ ਦੀ ਔਰਗੈਨਿਕ ਫੂਡ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਸਾਫ਼ ਹਵਾ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਅਤੇ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਬਾਤ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਦੱਸੀਏ ਜਗਨਨਾਥਪੁਰੀ ਵਿੱਚ ਜੋ ਆਰਤੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਕਿਸੇ ਦੀਵੇ ਕਿਸੇ ਥਾਲੀ ਕਿਸੇ ਮੂਰਤੀ ਕਿਸੇ ਜੋਤ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਦੋਂ ਰਵਿੰਦਰਨਾਥ ਟੈਗੋਰ ਅਮੈਕਰ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਸਨ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸੌਂਗ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਨ ਗਨ ਮਨ ਭਾਰਤ ਦਾ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਗਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਗਿਆ ਉਸੇ ਫੋਰਮ 'ਤੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸੌਂਗ ਆਫ ਯੂਨੀਵਰਸ ਵੀ ਲਿਖ ਦਿਓ ਅਤੇ ਰਵਿੰਦਰਨਾਥ ਟੈਗੋਰ ਦਾ ਜਵਾਬ ਸੀ ਕਿ ਸੌਂਗ ਆਫ ਯੂਨੀਵਰਸ 500 ਵਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ ਗਗਨ ਮੈਂ ਥਾਲ ਰਵਚੰਦ ਦੀਪਕ ਬਣੇ ਤਾਰਕਾ ਮੰਡਲ ਜਨਕ ਮੋਤੀ ਧੂਪ ਮਲਿਆਲੋ ਪਵਨ ਚਵਰੋ ਕਰੇ ਸਗਲ ਬਨਰਾਏ ਫੁਲੰਤ ਜੋਤੀ ਕੈਸੀ ਆਰਤੀ ਹੋਏ ਪਵਖੰਡਾ ਤੇਰੀ ਆਰ ਜਿੱਥੇ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਕਿਹਾ ਉੱਥੇ ਮਲਿਆ ਪਰਬਤ ਤੋਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਪਵਨ ਨੂੰ ਚਵਰੋ ਕਰਿਆ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਕਿਉਂ ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਉਸ ਥੋਟ ਵਿੱਚ ਓਤ ਪੋਤ ਨੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਉਸ ਥੋਟ ਨੂੰ ਲਿਵ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜਿੱਥੇ ਬਾਬਾ ਪੈਰ ਧਰੇ ਪੂਜਾ ਆਸਣ ਥਾਪਣ ਸੋਆ ਫਿਰ ਸਤਿਗੁਰ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਗਟਿਆ ਮਿੱਟੀ ਧੁੰਦ ਜਗ ਚਾਨਣ ਹੋਆ ਤੇ ਫਿਰ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਹਿੰਦੂ ਦਾ ਗੁਰੂ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਪੀਰ ਹੋਇਆ ਆਓ ਦੱਸੀਏ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਜੇ ਧਰਮੀ ਬਣਨਾ ਤੇ ਬਾਬੇ ਨਾਨਕ ਨੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਧਰਮ ਦੀ ਜਾਚ ਸਿਖਾਈ ਹੈ ਕਿਰਤ ਕਰਨਾ
वंड छकना ते नाम जपना। जदों अजिहे समाज नूं वल असीं तुरांगे ते फिर समाज विच विखरेवां नहीं होएगा, द्वेष नहीं होएगा, बल्कि जो अज संसार वर्ल्ड रिलीजन जिहड़े हैगे ने इक फोरम ते नारा दे रहे ने यूनिवर्सल ब्रदरहुड दा, उह सारे कलाब विच लै के असीं बहुत सारे दुखां तों निपटारा कर सकांगे, पर इस दी शुरुआत घर तों करिए, इस दी शुरुआत इस संगत तों करिए। अज इस सैशन तो बाद अपनी कॉपी विच आप लिखिए चार गल्लां जो मेरे मन नूं टुंब गईआं। अपने नाल वादा करिए कि इस दा अभ्यास मैं रोज करना है, क्योंकि गुरु साहब कहिंदे बंदे खोज दिल हर रोज। सैल्फ इवैल्यूएशन इज द बेस्ट ग्रोथ। ये अपने आप नाल करिए, रस्मी विद्या तां हो जाएगी, रस्मी परचा भी हो जाएगा, पर बात ते उदों बनेगी जदों गुरमत दीआं क्लासां लाण तों बाद जीवन गुरसिखी वाला होवेगा, जदों जीवन विच चा पैदा होवेगा गुरु दे सिख बनन दा, नानक नाम लेवा बनन दा। मैं कल आख्या सी, मैं फिर आखांगी, एक कविता अज कल मैनूं बहुत तंग करदी है, मैं उसदे दो बोल सांझे करांगे। बाबे नानक दीआं बातां पाउने आ, बाबे नानक नूं वड्डा करके मनाउने आ, पर कदे कदाई वरे छमाई तैनूं याद कर लैंदे हां। उंज मेरा राह तेरे दसे हुए राहां तो बड़ा अलग है, मेरे अंदर कौड़ा राकश, मेरे अंदर सज्जन ठग है। उंज मेरा राह तेरे दसे राहां तो बड़ा अलग है, कदे कताई वरे शमाई तैनूं याद कर लैंदियां। साडी अवस्था यह है, कौड़े भील नूं एक बार दीदार होया सी बाबे नानक दा ते जीवन सवर गया सी। सज्जन एक बारी गुरु नानक साहब दा शब्द सुन के उज्जल केहा चिलकणा कोटम कारी मस मनुखता लई प्रचारक बन गया सी। असीं किन्ने अकिरत कण हाँ, जन्म तों गुरु घर नाल जुड़े हाँ, शब्द कीर्तन सुनते हाँ, पर उत्थे दे उत्थे खड़े हाँ। आओ अज बाबे नानक दे सवाल दा जवाब देंदे हाँ, नानक नाम लेवा बनन दी जुगत लैके जाइए, ते फिर ये लोक सुखिए पर लोक सुहेले, नानक हर प्रभ आपे मेले दी बख्शिश प्राप्त होए। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। जिवें कि मैं इहनूं कहा सी, आप संगत नाल सांझ कीती सी कि इहनां दे शब्द सुनन तो बाद इहनां दी तारीफ करन वास्ते होर शब्द चाहीदे नहीं होणगे, ते मैनूं ओह बाणी दी विच याद आ रही सी कि सैन नाई जदों भगती करन बैठे सी ना, 15 मिनट वास्ते साधू घर आ गए सी, ते ओह गल्लां शुरू होईयां ते फिर ओह पूरी रहन सबाई हो गई सी, ते उस तो बाद भी वो टाइम काट लग रहा सी।